आज है हमारे पास एक माइक्रोवेव और एक आईफोन, और आज हम इस आईफोन को माइक्रोवेव में डालकर माइक्रोवेव को ऑन करने वाले हैं। क्या हमारा आईफोन अंदर ही ब्लास्ट हो जाएगा या हमारा आईफोन एकदम गर्म हो जाएगा? तो सबसे पहले हमने आईफोन का फ्लैश लाइट ऑन करके उसे माइक्रोवेव में डाल दिया है, ताकि हमें ये पता चल सके कि हमारा फोन जिंदा है या मर गया। हमें आईफोन को अंदर रखे 5 मिनट हो चुका है। हमारे फोन का क्या हुआ वो जानने से पहले अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके एक प्यारा सा कमेंट करते हो तो आपको भी मिल सकता है एक चमचमाता हुआ आईफोन। हमने पिछली वीडियो वाले आईफोन को डिलीवर करवा दिया है और बस हमारे पास 4000 आईफोन ही बचे हुए हैं। तो सोचो मत, जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके एक प्यारा सा कमेंट कर दो। तो जब हमने आईफोन को बाहर निकाला तो ये पूरी तरह से खराब हो चुका था।